कोस्ट गार्ड का जो प्लेन क्रैश हुआ है उसी वजह से 3 लोग जो सवार थे उसमें वो शहीद हुए हैं। बहुत दुखद और हृदयद्रावक घटना है। इस दुखी घड़ी पे उसका परिवार के साथ हमारी सबकी और सारे भारत का परिवारजनों की संवेदनाएं हैं। परम कृपा परमात्मा ये उसके परिवार पर जो आफत आई हुई है, अणधारी आफत हुई है, वो सहन करने की शक्ति पर प्रदान करें। वैसी तरह कोस्ट गार्ड परिवार को कोई यह दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करें। और हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं कि इन फ्यूचर ऐसा हादसा न बने। बस मेरे को इतना ही कहना है। अहिया कोस्ट गार्डનું પ્લેન છે લેન્ડિંગ થતી વખતે ક્રેશ થઈ ગયું એવું લાગે છે અને ખૂબ જ દુઃખદ ઘટના અને હૃદયદ્રાવક ઘટના છે। 3 છે ડેથ થઈ ગયા છે। એકની બોડી તો ખૂબ ખરાબ હાલતમાં મેં જોઈ છે। આપણે પોતે જોઈ હચમચી જઈ એવી દુઃખદ ઘટના બની છે। પરમ કૃપાળુ પરમાત્મા છે એ એમના આત્માને શાંતિ આપે અને એના જે પરિવારજનો છે એને આ દુઃખ સહન કરવાની શક્તિ આપે। કોસ્ટ ગાર્ડ પરિવારને પણ પરમ કૃપાળુ પરમાત્મા આ દુઃખ સહન કરવાની શક્તિ આપે। ભવિષ્યમાં પરમ કૃપાળુ પરમાત્માને આપણે પ્રાર્થના કરીએ કે ભવિષ્યમાં આવા હાદસાઓ ન બને। पोरबंदर एयरपोर्ट पे आज कोस्ट गार्ड का एक एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर दोपहर 12:10 पे लैंडिंग के टाइम पे क्रैश हुआ है। क्रैशिंग के टाइम पे हेलीकॉप्टर में 3 क्रू मेंबर्स मौजूद थे। तीनों को तात्कालिक रेस्क्यू करके पोरबंदर की भावसिंह हॉस्पिटल में एडमिट करवाया था, बट अनफॉर्चुनेटली तीनों क्रू मेंबर्स जो है वो सर्वाइव नहीं कर पाए और तीनों की दुखद घटना में मृत्यु हुई है। इसमें जो कोस्ट गार्ड का रूटीन सॉर्टी जो बोलते हैं वो हेलीकॉप्टर रूटीन सॉर्टी पे से वापस आके लैंडिंग कर रहा था, उस टाइम पे रनवे के पास ये दुर्घटना हुई है।